हाँ लिया। यहाँ रख दे।
हाँ देखो रेडियो ने बोला था चल नहीं रहा क्या? ठीक है।
कौन सी पैंट खराब करूं? अरे मेरी माता, माता कौन सी पैंट खराब करूं? बोली बोली मारने जा रही है। बता अभी जो तू सुबह से बीमार था काफी जाने के टाइम हो गया टाइम। जल्दी बता बीमारी एक बार तो इसमें पूरी शेप नहीं पूरा शेप है। पहले का तू अपनी मर्जी का तू बता मुझे तो बताइए मैं तो बोलूंगी कोई सही मत है मुझे पहना अपन भी बहुत मेरा टाइम से करा तेरा इतना कमजोर तो नहीं लग रहा ना? लग रहा है। मैं बोलूं मैं तुझसे बहुत प्यार करती हूँ तुझे दूर नहीं रखती तब रोज को भेजती है, रोज को भेज देती है। पूरी रहती मजबूरी नहीं रहती है, तेरी मजबूरी नहीं रहती है, भेज देती है, रोज भेजती है। इतना बच्चों को प्यार करना तो उसे करते थे नफरत में बदल जाता है क्या हो गया प्यार करते हैं, वो भी प्यार करती थी। एक वो थी कि लेके चली गई एक ये प्यार करती हुई देखी महान कौन हुआ इसने प्यार की कीमत दिया प्यार की कीमत दिया प्यार ले अरे बाजार ये तेरे घंटी रुक जा, नहीं चाहिए तेजा में। अरे जाना दे जाना दे दे कलर तो मेरी है। आराम करने लगे जिनको तो आराम ही करता हूँ। एक दिन तो होली आती है तो कैसे भी है। तो लकी पड़ोसन की भाभी हो गई। अरे बोले कुछ अरे क्या हो गया? कैसे क्या बातें कर रही थी? अरे तुम क्या कर रही थी? एक मास तो कभी नहीं तूने देखा है काली बसते हुए देखा है, दिखाऊं? मैंने नहीं देखा दिखाऊं बजा के दिखाऊं? ये दीवार का सामना नहीं देखा कैसे दिखा के मेरे सारे बजा दूंगा, मेरे दीवार के सारे बजा दूंगा। ये देख तुमने ऐसे ही थोड़ी करना ऐसे हमारे क्या अरे तेरा हूँ ना, अब देख ले नहीं कह रहा कि जल्दी से जाओ घर वाले फोन किए हैं
इसी के साथ जाऊंगा जब वो आएगा तो। अब वो आएगी ना ड्रेस में, बोलती मम्मी गई 36 मिनट गई ना, वो भी खेलेगी। अभी आएगी रात को ले एक बोलियो मम्मी 36 मिनट गई है। गली नंबर 36 वाली। इसमें कौन रहता है? एक और बोला मेरा खाना खा के खिड़की और बड़ी
गुस्सा क्यों रहता है? कुछ बना कई बार ये पूछा है, दुकान खोल लियो 3 बजे ये भी। माल है नहीं, फिर ये नहीं पूछा है, गलत ये वो पूछा है। बाबू, ये बात अब पहली बार नहीं हो रही है, इस बात पे ज्यादा सोच विचार किया गया। ये तो आदत पड़ गई है, इसमें कुछ दिलचस्पी न करो, और जो दिन कट रहा है कट जाने दो। ये कितना बज गया? 11:30 हो गया। 4-5 घंटे में दिन खत्म हो जाएगा, इसीलिए उत्साह मत जाने की जो हो रहा है। तुमने उकसा दिया है किसी इंसान को, तुमने, तेरे आदमी ने, मैंने उत्साह इसलिए है कि तुम ज्यादा ही बोल रहे हो। तेरे आदमी ने। मैं तो उत्साह में मेरा फर्ज बनता है, तुम सबके साथ हूँ। माँ भी ना बोले तो फिर जिंदगी में रह ही क्या जाता है। जैसा कर रहा हूँ जो बोलेगी। 11 बजे रात को जो बना के खिलाएगा बाबू के हाथ को, फिर वो 2 बार बोल भी नहीं सकता है। माँ तो इलाज करा दे, इलाज करा दे तुम। करा दूंगी, मैं बोल तो रही हूँ, जब से तुम बोल रहे हो तब से बार-बार बोलती करा दूंगी, करा दूंगी। करा दूंगी लेकिन टाइम। आपको टाइम तो दे, हम हो तो रहा है, हम सब कुछ करते रहे हैं। अब किस तरह करूँ तू बता। करा देंगे, तब तक तो किस तरह मेहनत करते रहो। खुद भी पूछ रहा है, खराब किस बात की? तो सुंदर मूवी बना लेगा लेकिन
भैया क्या कर रहा है? बना रहा है नच नच के कह रहा बस एक आ गई है ना अब होली अच्छी मिल जाएगी अंदर का तो रोने का देता है, घुटने का तो ये पर्दा हटा देता है। क्या है रे छुआ? अभी होगा ना बताओ कि क्या होगा करूँगा रेस्टोरेंट नहीं है ना? जब तू नहा लेगी ना सब लोग नहा लेते फिर तब आते हैं वो लोग मुझे बोलते हैं हेलो हाँ 10 पावर बैंक लेके आऊँ यार साथ पावर बैंक चार्ज नहीं है पावर बैंक चार्ज लगा कब होगा चल जाएगा वो 25-30% तो जाएगा तेरा साल है भूल गए